हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिकल हब में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे जो भी हमारे पास एलईडी एलसीडियाँ होती हैं, अगर उसमें हमारी साउंड की प्रॉब्लम आती है, यानी किसी कारणवश साउंड आईसी हमारी ख़राब हो जाती है या कोई और प्रॉब्लम आ जाती है जो हमसे फाइंड आउट नहीं हो पाती है, तो उस केस में क्या करें। या हमारी जो मेन आईसी होती है इससे भी कोई अगर प्रॉब्लम आ जाती है तो उस केस में हम क्या करें। जैसे आप देख सकते हैं हमारे पास ये एक सैमसंग का बोर्ड है, मदरबोर्ड है। ये हमारा मेन आईसी हो गई, और जो साउंड आईसी लगी हुई है दोस्तों उसमें देख सकते हैं वो यहाँ पर लगी पड़ी है। ये क्या है, हमारी साउंड आईसी। ये हो गई हमारी साउंड आईसी। और जो यहाँ पे लगे पड़े हैं ये बूस्टर कॉइल लगी पड़ी है इसकी साउंड आईसी के। और ये साउंड आईसी के साउंड का आउटपुट के यहाँ पे आपके स्पीकर लगेंगे। ये इस जगह पर आपके स्पीकर लगेंगे, लेफ्ट और राइट दोनों स्पीकर लगेंगे। अब हम उस केस में क्या करेंगे, अगर हमारी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, पहले तो आप ये फाइंड आउट कर लेंगे कि हमारा साउंड में जो वोल्टेज है, रिक्वायर वोल्टेज इस पर इस आईसी में हमारा जो भी रिक्वायर वोल्टेज है वो है या नहीं है। अगर आपने फाइंड आउट कर लिया और यहाँ पर आपका रिक्वायर वोल्टेज जो था वो आ चुका है, लेकिन फिर भी हमारी साउंड में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप क्या करें। मैं इसको भी पार्ट वन और पार्ट टू दो तरह की वीडियो बनाऊंगा। मैं दो भागों में बनाऊंगा। एक जो बनाऊंगा पार्ट वन, वो क्या बताऊंगा, बहुत ही ईजी तरीके से बताऊंगा कि इसका यह है कि कोई भी अगर आप बिल्कुल नए हैं, यानी एकदम स्टार्टिंग लेवल में है, तो भी आप इसको कर सकते हैं। बहुत ही इजी तरीके है, जैसे मैं बताऊंगा उस तरीके से। दोस्तों अगर मेरे चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना, और वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं ऐसी वीडियो बनाते रहता हूँ इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड। आप मेरे चैनल में इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रिकल हब है। यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड घर के जितने भी अप्लायंस होते हैं सबकी वीडियो आपको देखने को मिलेगी। इसलिए चैनल को क्या कर लें, सब्सक्राइब कर लें, जिससे हुआ क्या कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो का अपडेट तुरंत मिलते रहेगा। तो अब हम चलते हैं वीडियो की तरफ में। तो आप बिल्कुल फ्रेश हैं, बिल्कुल ही फ्रेश हैं, लेकिन आप क्या करेंगे, आपकी ये साउंड की कोई प्रॉब्लम आती है, आपके कोई एलईडी एलसीडी बनने आती है, उसमें साउंड की प्रॉब्लम है, तो आप क्या करेंगे। उसमें देख सकते हैं दोस्तों इस तरह का एक कार्ड आता है। ये आप इसको भी ज़रूरी नहीं है कि इसको ले सकते हैं। आपने देखा होगा जो फ्री डिस्क के सेटअप बॉक्स आते हैं उसमें भी एक कार्ड लगे रहता है, या आप कोई सा भी आईसी का एक कार्ड ले सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि ये। अब मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको 50 रुपये के आसपास मार्केट में रेडीमेड मिल जाता है ऐसा ही, इसमें कुछ नहीं करना पड़ता है। अगर आपके पास कोई इस स्क्रैप में आपकी शॉप में पड़ा होगा, या आपके पास कोई दूसरा कार्ड अवेलेबल हो जाता है, उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसको भी यूज कर सकते हैं। ये है कि ये मार्केट में रेडीमेड आ जाता है और काफ़ी चीपेस्ट है, तब मैं इसको रिकमेंड कर रहा हूँ, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई सा भी यूज कर सकते हैं। उसमें ध्यान क्या रखेंगे जैसे भी आप यहाँ पर आपका वोल्टेज आ रहा है, या दो केस हो सकते हैं, या तो वोल्टेज आ रहा है फिर भी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, या आपका वोल्टेज नहीं आ रहा है, साउंड की प्रॉब्लम तो फिर आनी ही आनी है। लेकिन वोल्टेज आप एक काम तो ये कर सकते हैं कि आप जो भी इधर वोल्टेज रिक्वायर होती है आईसी को, वहाँ से जहाँ भी आपका वोल्टेज हो वहाँ से जंपर आप इधर लगा सकते हैं। जहाँ से भी हो एक जंपर आप यहाँ मार सकते हैं, चाहे वो 5 वोल्ट हो, 9 वोल्ट हो, 12 वोल्ट हो, 18 वोल्ट हो। आप वहाँ से ये पूरे बोर्ड में चेक कर लें वोल्टेज कहाँ पे कितना है, वहाँ से जंपर मार के इसमें लगा सकते हैं। अगर वो तो ठीक हो गया, वो तो आपका रिपेयर हो जाएगा। लेकिन अगर आपका वोल्टेज सब ओके है, बस ये आईसी ही हमारा जल गया है। कभी कभी क्या होता है आईसी फट जाती है, तो आईसी आपको मिलेगी भी नहीं, या सेम कार्ड होगा तो आप डालेंगे तो आपको रिवॉल्विंग वाली या एसएमडी साइज होती हैं, दो तरह की आईसी आती हैं। इसके नीचे ऐसी ऐसी बॉलें बनी होती हैं, या ऐसी एक आईसी होती है उसके इधर कई सारी लैगे होती हैं एसएमडी साइज की, वो होती है मतलब किसी भी केस में ये आईसी हमको नहीं हो पा रही है, तो उस केस में क्या करेंगे, इस तरीके का आप एक कार्ड ले लेंगे। कार्ड लेने के बाद जो भी ये आईसी है, आप इसका डाटा शीट इसको कन्फर्म करेंगे, डाटा शीट
पहले तो पूरी कोशिश करेंगे कि आप डाटा शीट करें। अगर नहीं हो रही है, जब हो जाएगी डाटा शीट, उस केस में मैं बताऊंगा क्या करना है। अभी मान लो आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा, बस ये आईसी आपको जली हुई मिली है, बाकी कुछ समझ में नहीं आ रहा, आपको साउंड ला के चालू करना है इसको। तो उस केस में क्या करेंगे, आप ये कार्ड ले लें। कार्ड लेने के बाद आप देख सकते हैं, मैं इस कुछ कार्ड का डिटेल बता देता हूँ। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, इस एरिया में देख सकते हैं जहाँ पे ये 5 वोल्ट लिखा है, यहाँ पे देख सकते हैं पॉजिटिव और निगेटिव पिनें दे रखी हैं, यानी यहाँ पे 5 वोल्ट इन होगा। तो आप क्या करें, इस बोर्ड में कहीं से भी 5 वोल्ट ला के दे दें। आपको ये जो USB होता है यहाँ पर 5 वोल्ट मिल जाएगा, आपको यहाँ कहीं 5 वोल्ट के रेगुलेटर होंगे, वहाँ पर आपको 5 वोल्ट देखने को मिल जाएगा, या मदरबोर्ड पर आपको ये जो कनेक्टर है इधर भी आप आसपास कहीं 5 वोल्ट देखने को मिल जाएंगे। तो आपने 5 वोल्ट इसमें आपको दे दिया। उसके बाद क्या करेंगे, ये देख सकते हैं लेफ्ट राइट, यानी एक स्पीकर का है ये, और ये लेफ्ट एक स्पीकर का ये है, एक लेफ्ट चैनल है, एक ये यहाँ पे ये राइट चैनल है, और यहाँ पे कोई ये लेफ्ट चैनल है, यानी लेफ्ट और राइट 2 स्पीकर हमारे टीवी में लगे होते हैं, वो लगा देंगे। उसके बाद देख सकते हैं दोस्तों, लेफ्ट इन हो गया और राइट इन हो गया और ये ग्राउंड हो गया। तो हमने क्या करना है, इस वाले कार्ड से हमने जो भी हमारा लेफ्ट राइट है वो हमने इसको देना है। ये तो हमारा हो गया था स्पीकर का, ये लेफ्ट स्पीकर, ये राइट, चलो कोई नहीं, ये स्पीकर का हो गया राइट का। तो इस तरीके से ये स्पीकर के हो गए। उसके बाद क्या करेंगे, अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, बिल्कुल ही आप ना समझ हैं, लेकिन आपके पास आइए आप काम सीख रहे हैं, तो आप सिंपली तरीका ये कर सकते हैं कि हमारे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे ये वीडियो इनके पिने होती हैं, ये आपका वीडियो के हो गए, और बाकी ये आपके लेफ्ट राइट साउंड के हो गए। तो आप क्या करेंगे, इसमें से जो इसमें से हैं ये आप इधर से ये लेफ्ट और इधर से ये राइट का सिग्नल इसमें दे सकते हैं, और ग्राउंड पूरे बोर्ड से कहीं से भी उठा के आप एक ग्राउंड दे सकते हैं, कहीं से भी उठा लें एक ग्राउंड आप इसमें दे सकते हैं। तो आपका ये काम हो गया। अब प्रॉब्लम क्या आएगी इसमें, वो भी मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही आप टीवी सेटअप बॉक्स ऑन करेंगे, या आपने दोनों चीज़ ऑन करी, ऑन करने के बाद क्या होगा, आपका साउंड तुरंत आएगा, क्योंकि टीवी आपकी स्टैंड बाई में भी होगी, लेकिन ये 5 वोल्ट यहाँ पर बन जाएगा। तो ये आपका साउंड तुरंत सेटअप बॉक्स से सिग्नल जैसे ही मिलेगा उसे यहाँ से, तो ये तुरंत आपका साउंड आने लग जाएगा। इसको सॉल्व करने के लिए क्या करें, आप इस पर थोड़ा काम करना पड़ेगा। पूरे बोर्ड में ये देखें कि हमें जो 5 वोल्ट है, जो भी 5 वोल्ट है वो स्टैंड बाई के बाद कहाँ मिलता है। या आप ये कर सकते हैं, यहाँ जो भी 12 वोल्ट या 5 वोल्ट या 12 वोल्ट जो भी आपको मिलता है, अगर आपको 12 वोल्ट भी मिलता है स्टैंड बाई के बाद, तो आप वहाँ पर रेगुलेटर लगा सकते हैं 12 से 5 वोल्ट का। तो आपका होगा क्या, जब भी आप सेटअप बॉक्स और वो लगाओगे तो आपका साउंड तुरंत नहीं आएगा यहाँ पे, यानी आईसी को तुरंत सिग्नल नहीं मिलेंगे। सिग्नल तो तुरंत मिल जाएंगे, लेकिन जो यहाँ पावर है वो आपको तुरंत नहीं मिलेगी। जैसे ही आप स्टैंड बाई रिलीज करेंगे तो ही आपको पावर वहाँ पर मिलेगी। फिर भी कुछ बहुत टाइमिंग का फ़र्क होगा, लेकिन टीवी ऑफ में आपकी साउंड नहीं आएगी, जब आप स्टैंड बाई रिलीज करेंगे तभी आएगी। ये आप बिल्कुल फ्रेश हैं उसके लिए ये एकदम सिंपल तरीका है। मैं एक बार फिर से इसको रिवाइंड कर देता हूँ क्या क्या करना है आपको एक ऐसा कार्ड लेना है, और आपका जो भी मदरबोर्ड है इस पर जो 5 वोल्ट रिक्वायर है वो आपको देनी है। आप बिल्कुल फ्रेश हैं तो कुछ नहीं जानते हैं, 5 वोल्ट आपको यहाँ पर देना है। उसके बाद ये दोनों स्पीकर पर जोड़ देने हैं आपको। यहाँ पर जो स्पीकर का कनेक्टर है ये इधर से काट के वायरों को इस पर सोल्डर कर देना है, इसको कहीं टीवी के अंदर सेट कर देना है डबल टेप से। उसके बाद क्या करना है, जो भी हमारी लीडों पे लेफ्ट राइट चैनल आते हैं वो हमने यहाँ पे को इसको दे देने हैं, ये हमने दे देने हैं जो भी हैं। इस पर देने के बाद एक ग्राउंड भी दे देना है, बस इतना काम करना है। और ये कार्ड आपको साइड में कहीं पर रख देना है। आपका जो भी साउंड का प्रॉब्लम था वो क्लियर हो चुका है। ये तो हो गया एकदम सिंपल तरीका। बाकी मैं इसका पार्ट 2 बनाऊँगा, उसमें मैं थोड़ा और एडवांस लेवल में बताऊंगा। जैसे कि हम देख सकते हैं ये हम डाटा शीट के थ्रू इसकी जो भी हमारी इन सिग्नल है उसको हम फाइंड आउट करेंगे, और उसके बाद हम उसको कनेक्ट करेंगे। तो इसी वाले स्क्रीन पर जो भी हमारा ये स्क्रीन है
इसी स्क्रीन पर मैं पार्ट 2 बनाऊंगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो इसमें कमेंट कर देना। मैं पार्ट 2 में क्या करूंगा, आपका जो भी प्रॉब्लम आपके मन में है वो मैं उसमें आपको सॉल्व करके बता दूंगा पार्ट 2 में। तो दोस्तों वीडियो यहीं तक, इतनी ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।